हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। तो आज हम आपके पास लेके आए JBL का ब्लूटूथ स्पीकर, जो कि दोस्तों इसकी हमने पहले वीडियो डाली थी कि इसको हमने खोलना बिड़ना सिखाया था और इसकी चार्जिंग चेक सिखाई थी दोस्तों। तो इसके अंदर जो दिक्कत आई है दोस्तों, जिसका ये आपको स्पीकर दिख रहा है, देखिए दोस्तों, ये है कि जो फट चुका है यहाँ से, तो इसमें आवाज़ है सही तरह साफ़ नहीं आ रही है, फट के आवाज़ आ रही है। तो दोस्तों इसका स्पीकर हमें कहीं पर भी मिला नहीं, हमने काफ़ी ट्राई किया। तो हम आपको दिखाएँगे आज, हम इसके अंदर ये वाला स्पीकर फिट करेंगे। देखिए, जो कि हमने एक पुराने ब्लूटूथ स्पीकर से निकाला है। तो ये काफ़ी बड़ा साइज़ में दोस्तों, और ये जो इसका पहले स्पीकर था JBL का स्पीकर का, तो ये छोटा स्पीकर है। पर ये स्पीकर मिला नहीं, तो हम इसमें अब बड़ा स्पीकर लगाएंगे कि जुगाड़ बनाएंगे, जुगाड़ टाइप कुछ। तो जो कि हमने पहले इसको चेक कर लिया, लगा के सारा कुछ चेक कर लिया, ये सही तरह काम कर रहा है। तो हम क्या करेंगे, इसमें हमने यहाँ पे कट कर लिया, बीच में से हम डाल सकते थे, पर उससे क्या है, तार बीच में आ जाती है, स्पीकर हमारा सही तरह फिट नहीं हो रहा था। तो इस करके हमने इसमें कट करके साइड से इसमें से वायर निकाल लेंगे, और अंदर जो प्लेट है, प्लेट के इस पर कनेक्टर पर लगा देंगे। देखिए, ये लगाने से हमारा स्पीकर इससे अटैच हो गया है। अब इसके ढक्कन को बंद कर देंगे। देखिए दोस्तों, इसको यहाँ से बंद कर देते हैं और नट वगैरह लगा देंगे यहाँ पे। तो देखिए दोस्तों, हमारा ये स्पीकर है, कामयाब हो चुका है। हमने इतना इसको कर लिया, दिखाते हैं आगे। अगर ऐसे रखेंगे तो इसकी आवाज़ है जो कि सही तरह बन नहीं रही थी, बिल्कुल कम आ रही थी आवाज़। और अगर हम इसको उल्टा रखते हैं, अंदर इसका बेस बन के सही तरह आवाज़ आती है, फुल आवाज़ आती है दोस्तों। तो इसको हम ऐसे ही लगाएंगे, तो इसको हम चिपका देंगे, इतना मजबूत कर देंगे कि यहाँ से ऐसे ही चिपका रहेगा, ये पड़ेगा नहीं। तो करते हैं, इसको दिखाते हैं आपको किस चीज़ से हम इसको यहाँ पे मजबूत कर सकते हैं दोस्तों। तो दिखाते हैं आपको। अगर वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना दोस्तों। तो ये है, देखिए दोस्तों, फेविटाइट, जो कि हम इसके साथ इसको चिपकाएंगे बिल्कुल मजबूती से। तो ये लिक्विड फॉर्म के अंदर आती है, दिखाते हैं इसके अंदर क्या कुछ होता है। पहले हम क्या करेंगे, जो हमारा ये स्पीकर है, इस पर ब्लेड से या किसी चीज़ से इस पर थोड़े से हल्के हल्के कट लगा लेंगे, ताकि जब इसको हम चिपकाएंगे तो स्पीकर पे, और ये पेस्ट लगाएंगे जो कि गम होती है, ये लगाएंगे तो ये इन खानों में थोड़ी थोड़ी दरारों में घुस जाएगी और मजबूती से इसको स्पीकर को रोक के रखेगी। तो इसको अच्छी तरह कर लेते हैं कट दोस्तों। तो दोस्तों प्लीज़ लाइक ज़रूर करें अगर पसंद आए तो आपको वीडियो। तो देखिए, ये फेविटाइट है, इसको निकाल लेते हैं। देखिए, इसके अंदर 2 ट्यूब होती है दोस्तों। तो ये बिल्कुल ट्रांसपेरेंट टाइप होती है लिक्विड फॉर्म में। तो ये दोनों ट्यूब है, दोनों को बराबर मात्रा में निकाल लेंगे दोस्तों। बराबर निकाल लेंगे तभी इसकी मजबूती बनेगी, नहीं तो थोड़ा बहुत कच्चा पक्का काम हो जाएगा। अगर हम इसको थोड़ी मात्रा में लेंगे तो बराबर ही मात्रा में दोनों, जितनी वो ट्यूब लेंगे उतनी ही वही ट्यूब लेंगे दोस्तों। तो इन दोनों को मिक्स कर लेंगे अच्छी तरह, मिश्रण बना लेंगे इसका अच्छी तरह, पेस्ट सी बन जाएगी इसकी। तो इसको मिलाते हैं दोस्तों फटाफट। तो देखिए दोस्तों, कुछ ये मिलने के बाद कुछ ऐसा हो जाएगा, ये लिक्विड फॉर्म थी, ये थोड़ी हार्ड हो जाएगी, सूखने के बाद बिल्कुल हार्ड हो जाती है, जैसे कि हमारा कोई भी स्टोन हो गया, पत्थर हो गया, वैसे हार्ड फॉर्म में बन जाता है दोस्तों। तो इसको मिलाते हैं फटाफट और दिखाएंगे आपको कैसे लगाएंगे इसको। तो हमने इसको मिक्स कर लिया है। अभी ये स्पीकर लेंगे और स्पीकरों की साइडों में लगाएंगे। देखिए दोस्तों, यहाँ पे लगाते जाएंगे, चारों तरफ अच्छी तरह गुलाई में सारी तरफ लगा देंगे इसमें, ताकि ये सही तरह इसको पकड़ के रखें। और ये जल्दी सूख भी जाएगा दोस्तों, 15-20 मिनट में सूख जाएगा। तो देखिए, हमने इसको लगा लेते हैं फटाफट। देखिए दोस्तों, हमने इस पर लगा लिया, लगाते ही सूख चुका है इसका ये गोंद, जो पेस्ट बनाई थी। देखिए दोस्तों, ये बिल्कुल मजबूत हो चुका है, ये गिरेगा भी नहीं, अब यहीं पे फिक्स रहेगा। तो दोस्तों कमेंट करके बताना आपको ये कैसी वीडियो लगी, क्योंकि हमने आपको दिखाया है कि हम दूसरे स्पीकर के अंदर कौन सा स्पीकर डाल सकते हैं, कोई भी डाल सकते हैं जिससे कि काम करेगा। और ये हमारी गम है जो सूखने के बाद, देखिए दोस्तों, ये बिल्कुल यहाँ से मजबूत हो चुकी है। अब इसके अंदर कोई भी चीज़ नहीं जाएगी, जैसे जैसे का टाइम बीतता जाएगा, घंटे 2 घंटे में और ज़्यादा मजबूत हो जाएगी, हार्ड हो जाएगी। तो दोस्तों कमेंट करके बताना प्लीज़ वीडियो कैसी लगी, कोई कमी लगे तो बताना कमेंट करके। और इस स्पीकर को हमने चालू करके देख लिया है, सही तरह चल रहा है, काम बढ़िया कर रहा है। तो जो कि मैं रात को बैठ के एडिटिंग कर रहा हूँ, दिन में मैंने इसको स्पीकर को दे भी दिया कस्टमर को ठीक करके। तो दोस्तों वीडियो देखने के लिए दिल से आपका धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे।